गाड़ियों में अक्सर साउंड जो है वो बड़ा बुरा आता है और गाड़ियां ऐसे लगती हैं जैसे बुट चल रही हैं। जैसा कि ये गाड़ी भी इसी तरह ही है, तो इसका एयर क्लीनर का पाइप देखें सही फिटिंग नहीं हुई। अभी इसको स्टार्ट करें ज़रा, फिर आपको आवाज़ चेक करवाते हैं। एक्सीलेटर दें, ये आवाज़, फिर एक्सीलेटर दें, बस छोड़ दें। अगर आपकी गाड़ी के भी अंदर ऐसा ही कोई प्रॉब्लम है, गाड़ी बंद कर दें। तो ये इसका एयर क्लीनर का आपने साउंड पाइप देखना है। साउंड पाइप अगर गाड़ी का ठीक नहीं लगा तो फिर भी आपकी गाड़ी ऐसे ही करेगी। अर्शिव ऑटो के लिए फिर इलेक्शन एंड कार सी, अगर ये सही नहीं लगा तो इससे आपकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज भी ठीक नहीं होगी और साउंड भी ठीक नहीं होगा।